हे फ्रेंड्स, दिस इज़ पुलकित फ्रॉम गैजेट जनरेशंस। और एक पार्सल आया, अभी अनबॉक्सिंग करता हूँ इसकी। ठीक है, इसमें इस बार कोई ऑर्डर से रिलेटेड सामान नहीं है। इस बार आया है एक कीबोर्ड। डकी का कीबोर्ड लिया है मैंने। मेरा पहला डकी का कीबोर्ड है। इससे पहले मेरे पास ये वाला है कीक्रोन का। ठीक है, K6 है ये। बट आज मैं डकी खोलता हूँ, एक बार डकी देखते हैं कैसा होता है। ठीक है, तो अनबॉक्स करते हैं इसको सबसे पहले। तो भाई अनबॉक्सिंग हो गई है। और कीबोर्ड तो यार बड़ा क्लास दिख रहा है, मज़ेदार है। मतलब मैंने सच बताऊँ तो एक्सपेक्ट ही नहीं किया था इतना अच्छा होगा दिखने में। ठीक है, कुछ कीज़ एक्स्ट्रा दिए हैं उन्होंने, जैसे मैंने एस्केप की को बदल के उस जगह पर डक का फेस लगाया है। ठीक है, उसके अलावा इसको मैंने लिया है चेरी MX ब्लू कीज़ में, ब्लू स्विचेज़ में। ठीक है, जो मेरे पास पहले वाला कीबोर्ड है मेरा कीक्रोन का K6, उसमें मैंने रेड स्विचेज़ लिए हुए हैं। वो थोड़ा लीनियर होता है, उसका ना तो इतना क्लिकी फील है ना उतना क्लिकी साउंड है जितना इसका आ रहा है। ठीक है, दूसरी चीज़, ये बहुत कंफर्टेबल है यूज़ करने में। इसका जो किक स्टैंड है नीचे, उसकी बदौलत ये बहुत मतलब काफ़ी अच्छे एंगल पर बैठ रहा है। टाइपिंग करने में मज़ा भी आ रहा है इसमें। ठीक है, बट मुझे थोड़ा सा इशू ये हो रहा है इसके साथ में ना, मुझे मैकबुक की कीज़ नहीं मिली हैं। अब मैं यूज़ करता हूँ मैकबुक पे, या तो इसे मैं अपने नीचे सिस्टम पे लगाऊंगा डेस्कटॉप पे, नहीं तो फिर इसे थोड़ा इसकी कीज़ देखूंगा, क्योंकि मुझे इसकी कीज़ लानी पड़ेंगी, मुझे एक दो कीज़ बदलनी पड़ेंगी। ठीक है, उसके अलावा तो ऐसी कोई कमी है नहीं। बाकी RGB इफेक्ट जो है वो बहुत अच्छा है भाई। मुझे मतलब ऐसा लग रहा है, अगर मैं कीक्रोन के कंपैरिजन में इसका RGB देखता हूँ तो ये तो ऐसा लग रहा है मतलब ये तो बिल्कुल ही बत्तियों की दुकान खुल गई है। उसमें तो कुछ भी नहीं था, मतलब इसके कंपैरिजन में बिल्कुल ही ऐसे डब्बा गोल है। ठीक है, अभी शायद देखा भी होगा जो मैंने उसमें पहले भी बनाया है वीडियो, उसमें डाला था ना अभी थोड़ा सा। ठीक है, उसके अलावा बाकी ये मैंने 60% मॉडल लिया है। ये डक्की 13 मिनी है, डक्की 13 मिनी डे ब्रेक एडिशन। ठीक है, ये 65% में भी आता है, और मेरे ख्याल TKL में भी अवेलेबल, जो कि 80% होता है हमारा, और शायद फुल साइज में भी आता है इनका। बट मुझे बेसिकली 65% लेना था, जो कि मेरा कीक्रोन है। मेरा उस पर हाथ अच्छा चलता है, बट वो यहाँ पर इंडिया में अवेलेबल ही नहीं था, तो मुझे यही 60% लेना पड़ा। बस इसमें थोड़े से कीज़ की कमी है, जैसे कि एरो कीज़ उधर से हट गई हैं जो साइड में थी, और पेज अप पेज डाउन भी इधर ही आ गया बीच में फंक्शन कीज़ के साथ। बट स्टिल मुझे कीबोर्ड बहुत सही लग रहा है। ठीक है, आप लोग बताओ कैसा लगता है आपको नीचे कमेंट सेक्शन में, और फिर करते हैं आगे। ठीक है, इसका भी रिव्यू करने की कोशिश करूँगा, पहले कीबोर्ड का रिव्यू होगा मेरी तरफ से। और मैं कोशिश करूँगा कि मैं कीक्रोन के साथ कंपेरिजन भी कर पाऊँ इसका। ठीक है, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ठीक है, और मिलते हैं अगली वीडियो में फिर। ठीक है, थैंक यू।